करें। इसको देखें, ये है संडा मेल है, मेल। ये देखें, चेक करें माशाल्लाह से। डेयरी फार्म की तकरीबन जो भैंसें वगैरह होती है, इसी से क्रॉस होती है। और जो आसपास के जो मालदार भाई हैं, जिनको पता है हमारे इस संडे का, सान का, वो भी आते हैं इससे क्रॉस करवाने के लिए। ये माशाल्लाह से बचपन से इधर ही पैदा हुआ है, पला बड़ा है। अभी माशाल्लाह से देखें कितना तगड़ा हो चुका है। वैसे ये तो